Welcome. Welcome everyone. वाह, कितना गंदा पैटर्न थोड़ा है ये तो। ट्राई करो ये तो ना कभी कभी फेल होता है। 3-4 दिन से मैं देख रही हूँ कि मेरी सूट चिलता है ख्वाब जो है। कसम से ऐसा वाइब आती है, क्योंकि मैं सोती भी रहती हूँ। जब मैं नींद खुलती है तो मैं नींद खुल के उठती हूँ तो मैं देखती हूँ कि मेरे को ना बहुत सारे टिप मिला हुआ रहता है। फिर मैं गेम खेलती हूँ, हार जाती हूँ, ठीक है। फिर मैं कहते हैं मैंने क्यों खेला। फिर मैं एक एक दिन मैं सो के उठी, मैंने देखा कि आपने लकी वकी खेला था। फिर मैंने कहा अरे वाह, मतलब इतना, मतलब क्या ही बोलूँ। देख के अच्छा लगा, बहुत अच्छा लगा।